শুভ সন্ধ্যা বন্ধুরা আজ আপনাদের সামনে একটা মজার ভিডিও উপস্থাপন করতে চলে এলাম আশা করি আপনাদের ভালো লাগবে কথায় আছে না পিনে বাদকো পিনে কা বাহানা চাই বাহানা চাইয়ে আমাদের ভারতীয় নারীরা এত সরল হয় তাদেরকে বোকা বানাতে আমরা পুরুষ মানুষেরা কিভাবে একজন গৃহবধূকে মানে নিজের স্ত্রীকে বোকা বানানো যায় সেই সম্পর্কেই আমার আজকে এই উপস্থাপন আশা করি আপনাদের ভালো লাগবে

रुमाल की बांध रखा था तुम बताइए पहला तो मेरा अरे अरे कहना क्या चाहते हो यार ताकि बाहर किसी को पता ना लगे कि मैं बोतल लेके आ रहा हूँ घर में फिर हमारी थोड़ी सी इज्जत भी खराब होगी ना इसलिए अच्छा तो मैं इतना डर है इज्जत खराब होगी तो हो जरूरी क्या है या? अरे मैं बता रहा हूँ कि अगर मैं तुझे बताऊंगा तो मुझे खुद अपने हाथों से पैक बना के पिलाएगी ऐसा कौन सी बात तो है मैं आपको ना कि में कभी नहीं, बोलता। नहीं ये बात मानती नहीं तू झूठ हाँ नहीं बोलता हूँ एक पैग लगाता हूँ तो सारी सच्चाई बताऊंगा <laughs> ठीक है ये बिस्कुट भी देख बिस्कुट ले गया नमकीन इसलिए लाया ताकि कि किसी को शक ना हो भाई रोज नमकीन ले जाकर लगाता हूँ एक मिनट उठ बताओ क्या है थोड़ा नशा सो तो चढ़ने दे तभी तो नशे में सच्ची बात बताऊंगा ना मैं आप बैठ जाओ, बैठो, आपको आप मैं। और आप खुद, आप खुद अपने ये भी गारंटी कौन सी बात है जो मैं आपको दारू पिलाऊंगी से तो अभी ने? अभी रुक तो जाओ बता रहा हूँ लगाने दो एक और क्योंकि आदमी नशे में कभी झूठ नहीं बोलता ये बात आपको भी पता है लो बिस्कुट खोल लो एक बिस्कुट खाना पड़ेगा तभी सुरूर सा बनता है ऐसे नहीं बनता प्लीज अगर आपने खुद अपने हाथों से ना पिलाई ना मुझे मैं भी आज के बाद दारू नहीं पीऊंगा कभी लो तो आओ बिस्कुट लो अब बताओ क्या बात है समझ रहे हो थोड़ा सा नशा में घर पे रहूं। बताओ अब क्या चाय है बार मैं बाहर रहूं देखो जब मैं दारू नहीं पीता हूँ मेरे घर के बाहर या मार्केट में तुझसे सुंदर या तुझसे ना सुंदर कोई भी लेडीज या महिला मुझे दिखती है तो मुझे उसे देखने का मन करता है अगर मैं दारू नहीं पीता हूँ मुझे हाँ मुझे ज्यादा पता नहीं क्यों अच्छी लगती है मेरी आंखें उधर ही रहती है फिर मैं जब दारू भी लेता हूँ सच बता रहा हूँ मैं नशे में हूँ मैं उसके बाद मुझे पूरी दुनिया में तेरे से सिवा कोई सुंदर ही नहीं लगता तेरे सिवा पता नहीं क्यों मेरा मन करता है कि बस मैं तेरे पीछे पीछे रहूं और तेरे को देखता रहूं मुझे तू सबसे सुंदर लग रही है इस टाइम तेरी आंखें तेरे होठ तेरे गाल तेरे बाल कोई जवाब नहीं है इन चीजों का फिर तो मैं रोज़ इसीलिए तो बोलता हूँ मैं अगर, अगर मैं शराबी होता तो आज मैं इसलिए पी रहा हूँ मेरी छुट्टी है मैं बाहर जाऊंगा मुझे कोई और अच्छी ना लगे <laughs> इसलिए मैं दारू पी रहा हूँ घर पे ही ताकि मुझे सिर्फ तू अच्छी लगे और मैं तेरे साथ ही रहूं दिन भर तुझे देखता रहूं चलो फिर एक पैक में बना कर दूंगा बस यार मुझे ना बिस्कुट से पीना अच्छा नहीं लगता लेकिन मैं मजबूरी है बाहर से नमकीन पूरा नमकीन अब अब बिस्कुट से पी नहीं जा रही यार तो नमकीन ले आऊं नमकीन ने कुछ अच्छा सा बना दे मैगी बना दो फिर हाँ मैगी बना दे ये पैक अपने हाथ से बना के दे दे थोड़ा सा दारू है इसमें थोड़ा सा पानी डाल क्या सीन है वाह कसीर है अब तो, तो अब तो अब तो पी सकता हूं ना मैं हां अब तो अपने हाथ तो से दिया करेगी ना बना के ठीक है बने का रही है अब मैगी ला दो ये फार्मूला इंडिया तो बाहर नहीं जाना चाहिए ठीक है ये बात आपको ध्यान में रखनी है ये मैंने बनाया है। बस बारो की छुट्टी पर घर में पिया करोगे धन्यवाद बंधुरा अमर आज के उपस्थापना आपनरे यदि ভালো লেগে থাকে তাহলে অবশ্য অবশ্যই একটা লাইক দেবেন আর আপনার সকল বন্ধুবান্ধব আত্মীয় স্বজনের কাছে শেয়ার করে দেবেন এবং পরিশেষে অনুরোধ করি আমার রবির কবিতাঙ্গন চ্যানেলটিকে আপনারা সাবস্ক্রাইব করে আমাকে আরও আরও এগিয়ে নিয়ে যেতে সাহায্য করবেন ধন্যবাদ